आपकी गाड़ी से आती है टिक टिक साउंड, तो ला चुके हैं हम एक ज़बरदस्त तरीका। इस तरीके में देख सकते हैं अभी हमने ये करते हैं सेकंड को स्टार्ट करके हम इसमें देखते हैं ऑयल, बिल्कुल ऑयल नहीं आ रहा है इसमें। साउंड देख रहे हैं कितनी डेंजर आ रही है इसमें। तो हमने ये तरीका आजमाया, खोलता लौंडा जल्दी जल्दी गाड़ी। तो मैग्नेट कवर खोलने में लग गया है छोटू हमारा बहुत तेज़ी में। हम जब खोलते हैं तो मैग्नेट साइड देखते हैं, मैग्नेट भी ये हम मैग्नेट खोल के टाइमिंग चेन चेक करेंगे और ऑयल में ग्राइड चेक करेंगे, क्योंकि इसमें ऑयल नहीं आ रहा है ना ऊपर। जब तक ऑयल नहीं आ रहा तो ये गाड़ी बिल्कुल सेट ही नहीं है। तो ऑयल के लिए खोल चीज़ लगाई, ये सूखी चल रही है इसका सामान। इसका टाइमिंग चैन का पैड है आई स्मार्ट 110 का। इसकी कंडीशन देख रहे हैं आप कैसी हो गई है। और ये रॉकर देखिएगा, इसके केम साफ्ट भी कट गई थी सूखी चलने की वजह से। केम साफ्ट और रॉकर तक कट गए इसके। तो आई दिखा लीजिए ऊपर चेक करने के लिए आवाज़ के लिए। इसकी आवाज़ में इतनी कमी निकली है, मोबिल ना जाने की वजह से आयल में गरारी ख़राब है, इतने सब कमी निकली है सिर्फ एक छोटी सी चीज़ की वजह से। तो वो चीज़ हम अभी आपको दिखाते हैं किस चीज़ की वजह से कमी निकली है। तो ये हमारे वीडियो बने रहें। तो इसकी पहले वो ऑयल पंप की ड्राइव खोल के देखते हैं, उधर साइड में चलते हैं और देखते हैं अपने क्या होता है इसमें। उधर साइड में आते हैं अपने, और जैसे पहले इधर ऑयल पंप खोलते हैं। पकड़ जग्गू। तब देखिए आप जो इसमें कमी निकली वो इस चीज़ की वजह से हुई है, इतनी सारी कमी। और इसकी ऑयल की जाली आप देख सकते हैं बंद थी, इस वजह से इसमें इतनी सारी कमी हो रखी है। तो इसकी जाली साफ़ करेंगे और ऑयल पंप चेक करेंगे। ऑयल पंप तो ख़राब नहीं है, इसे अपने करते हैं। चलो अब जल्दी से खोलते हैं, फिर आगे दिखाते हैं वीडियो। तक के लिए पॉज कर देते हैं वीडियो को। ये जाली की वजह से इसका इंजन में तेल नहीं आ रहा था, जिसकी वजह से इतना खर्चा हुआ। हेलो, तो इस जाली को अपने साफ़ करते हैं पहले बढ़िया करके। हेलो, और देखते हैं साफ। हाँ मेरे पेट्रोल पी दे। हेलो, देखिए कितना कचरा था इसमें सब। तू ले गया ब्लॉग बनने ब्लॉग बैठ रहा। अरे तो आप देख सकते हैं जरा, ये जाली को कर दिया साफ करके। ये जाली वजह से दिक्कत आ रही थी इसमें। ये जाली साफ करके इसमें लगा देंगे। लगाने के बाद एक तार से इसका सुराख इधर होता है, एक सुराख होता है, देख सकते हैं मेरे इधर। इस सुराख को साफ करके देखेंगे कैसा हो रहा है। ठीक है।